जब पानी पर भी रोड बना दी जाए तो समझो बात चीन की हो रही है। ये है लायन गेट फ्लोटिंग ब्रिज, एक ऐसा पुल जो नदी पर नहीं पानी के ऊपर तैरता है। चीन ने इसे एक ऐसी जगह बनाया है जहां स्थायी पुल बनाना मुश्किल था, तो हल निकाला गया फ्लोटिंग टेक्नोलॉजी से। हजारों टन वजन उठाने वाला ये ब्रिज चलते पानी पर भी स्थिर रहता है, और जब पानी का बहाव तेज हो तो ब्रिज को हटाकर दोबारा जोड़ा भी जा सकता है। ना पिलर ना खंभे, सिर्फ टेक्नोलॉजी और प्लानिंग। ये सिर्फ एक रास्ता नहीं बल्कि सबूत है कि चीन जहां चाहे वहां सड़क बना सकता है, फिर चाहे वो पहाड़ हो या